प्राथमिक शिक्षक, जो मैं आपसे कहने वाला था कि भाई देखो यहां पर ना पीआरटी की पोस्ट, पीआरटी ऊपर लिख दिया प्राइमरी रेलवे शिक्षक। अब एक और जो सबसे अच्छी चीज लिखी हुई है उन बच्चों के लिए जो बीएड वाले हैं कि कम से कम 50% अंकों के साथ स्नातक की हो, और बैचलर ऑफ एजुकेशन क्या होता है, बीएड, शॉर्ट में भी लिखा हुआ है ब्रैकेट में, बीएड की हुई हो। कुल मिलाकर जिन्होंने बीएड कर रखी है वो भी पीआरटी का फॉर्म इसमें भर सकेंगे।